फ्रेंड्स, वेलकम टू टेक्निकल साथी। आज हम आपको माइक्रोमैक्स कैनवास प्रो स्मार्ट टीवी का अनबॉक्सिंग एंड फुल रिव्यू करके दिखाएंगे। ठीक है, अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं विदाउट इंट्रो। ये आपका बॉक्स है, मैंने ये फ्लिपकार्ट से परचेज किया है। ये आपको 12,999 में 13,000 का पड़ेगा। बहुत अच्छा टीवी है। इस तरह के बॉक्स में ये आता है। बॉक्स को मैंने पहले ही ओपन कर लिया है, टीवी को उधर सेटअप भी कर दिया है। मैं अभी आपको दिखाऊंगा। पहले देखिए बॉक्स के अंदर से क्या क्या मिलेगा। बॉक्स के अंदर ये एक छोटा सा बॉक्स मिलेगा जिसमें आपका वॉल माउंट करने के लिए स्टैंड रहता है। उसके बाद इस तरह से 2 स्टैंड मिलेगा। अगर टेबल पर आप रखना चाहते हैं तो इसके थ्रू आप रख सकते हैं। इसको फिट करके 4 स्क्रू मिलेंगे। ये आपका रिमोट है। पहले मैं रिमोट का फंक्शन दिखा देता हूँ। ये पावर ऑन ऑफ म्यूट बटन जो नॉर्मल रिमोट होता है उसी तरह से ये भी वर्क करता है। इसमें एक डेडिकेटेड मल्टीमीडिया बटन अलग से होता है, प्ले पॉज से स्टॉप करने के लिए, वॉल्यूम, और ये स्क्रॉलर बटन। इस स्क्रॉलर बटन को एज ए माउस भी आप यूज कर सकते हैं। सबसे पहले मैंने पावर प्लग कर दिया है। अभी टीवी को करते हैं ऑन। अभी मैंने इसका फिल्म नहीं हटाया है क्योंकि हमें कहीं और शिफ्ट करना है। फिल्म हटाने के बाद ये और भी अच्छा दिखता है। सबसे पहला इंटरफेस ये आता है। इसमें पहला है टीवी। अगर आप RF एंटीना का यूज करते हैं जिस पे DD नेशनल या न्यूज़ देखना पसंद करते हैं तो आप डायरेक्टली इसमें RF एंटीना लगा कर टीवी यूज कर सकते हैं। उसके बाद है AB ऑडियो वीडियो इनपुट जो नॉर्मल होता है। उसके बाद है YBBPR इसके थ्रू आप डॉल्बी डिजिटल साउंड और वीडियो या फिर हैंडी कैम वगैरह का यूज कर सकते हैं। इसके थ्रू आप अपने PC को कनेक्ट कर सकते हैं इजीली अपने टीवी से VGA केबल के थ्रू। ये इसमें 3 HDMI पोर्ट दिए हुए हैं। उसके बाद है सेकेंड ब्राउज़र मल्टीमीडिया। इसके बाद मी स्क्रीन टीवी, इसका यूज होता है मीरा कास्ट के लिए। अगर एक ही नेटवर्क पे आपका फ़ोन और टीवी दोनों कनेक्ट है तो मीरा कास्ट के थ्रू आप अपने फ़ोन के स्क्रीन को टीवी के स्क्रीन पे देख पाओगे। तो सबसे पहले तो इसको आपको इंटरनेट से कनेक्ट करना पड़ेगा। इंटरनेट से कनेक्ट करने के लिए आपको सबसे नीचे जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद नेटवर्क सेटिंग, यहाँ पे आपका 2 कनेक्शन दिखाएगा, कनेक्शन मोड वायरलेस और वायर्ड के थ्रू रखेंगे तो आपका लैन पोर्ट है वो आप टीवी के पीछे लगा हुआ है लैन पोर्ट। मैं आपको दिखा देता हूँ। इसमें ये सारे पोर्ट दिए हुए हैं। सबसे पहले है डिजिटल ऑडियो आउटपुट, उसके बाद USB 2.0, 3 HDMI पोर्ट और कुछ पोर्ट नीचे दिए हुए हैं, VGA पोर्ट, लैन पोर्ट और RF एंटीना पोर्ट। ये आपका लैन पोर्ट। इसके थ्रू अगर आप कनेक्ट करते हैं तो और एक अच्छी बात है कि आपके घर में अगर ब्रॉडबैंड का कनेक्शन है तो आप एज ए हॉट स्पॉट यानी एज ए राउटर आप इस टीवी का यूज कर सकते हैं। बस आपको वायर के थ्रू कनेक्ट करना है और हॉट स्पॉट को ऑन कर देना है तो आपका जो ब्रॉडबैंड है वो हॉट स्पॉट में कन्वर्ट हो जाएगा और आप अपने लैपटॉप PC टैबलेट को एक ही इंटरनेट से बिना मॉडेम यूज किए हुए यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम टीवी कनेक्ट कर लेते हैं। बैक जाने के लिए एग्जिट बटन का यूज करना है। एग्जिट क्लिक करेंगे बैक हो जाएगा। इसको हम वायरलेस कर देते हैं। वायरलेस हो गया। अब यहाँ पे आपको वायरलेस में सारे नेटवर्क शो करेंगे। मेरे फ़ोन से ये अभी नेटवर्क शो कर रहा है और हॉटस्पॉट मैंने ऑन कर रखा है और ये कनेक्टेड है।
तो कनेक्ट करने के बाद आपको बैक आ जाना है, बस एग्जिट बटन दबा के। अब आप यहाँ चाहे तो यूट्यूब, हॉटस्टार, यूट्यूब और बहुत सारे एप्लीकेशन यहाँ से आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो अभी मैंने यूट्यूब और हॉटस्टार इंस्टॉल किया है। प्रीलोडेड इसमें आपको 2 ही एप्लीकेशन आते हैं, एक टीवी क्लीन का और एक ऐप टू डाइट का। ऐप टू डाइट के थ्रू आप जैसे गूगल प्ले स्टोर होता है वैसे ही ये ऐप टू आइडे है, जिसमें आपको सारा एप्लीकेशन मिल जाएगा। इसको क्लिक करना है तो यहाँ पे आपका सारा एप्लीकेशन मिल जाएगा। अगर सर्च करना है तो ऊपर सर्च पे क्लिक करके, और आप चूँकि इसमें माइक नहीं है तो आपको कीबोर्ड का यूज करना पड़ेगा। तो आप इस तरह का कीबोर्ड यूज कर सकते हैं, या वायरलेस कीबोर्ड या यूएसबी कीबोर्ड कोई भी यूज कर सकते हैं। तो यहाँ से आप सर्च करके कोई भी एप्लीकेशन इंस्टॉल कर सकते हैं। अब मैं आपको दिखाता हूँ ब्राउज करके आप यहाँ से ब्राउज कर सकते हैं। उसके अलावा आप गूगल क्रोम, यूसी ब्राउजर में इंस्टॉल कर सकते हैं। सिंपल है। यूट्यूब चलाने के लिए आपको यूट्यूब का ऐप डालना पड़ेगा, उसको ओपन करना है। इस तरह से इंटरफेस आएगा। तब तक मैं वीडियो पॉज कर, ये देखिए आ गया। अब जो भी गाना आपको प्ले करना है आप प्ले कर सकते हैं। बाकी वीडियो लंबा हो जाएगा, सारा स्पेसिफिकेशन में दिखाऊंगा। तो अगर किसी को किसी तरह का प्रॉब्लम आता है इस टीवी को ऑपरेट करने में तो आप कमेंट में हमें बता सकते हैं। मैं एज वेल एज पॉसिबल उसका जवाब देने का कोशिश करूंगा। और इसका वीडियो क्वालिटी और साउंड क्वालिटी ऑसम, बहुत अच्छा है। ये प्राइस रेंज में सबसे अच्छा टीवी है। MI 32 इंच टीवी को टक्कर देने के लिए। और सबसे बड़ी बात है कि अगर आप फ्लिपकार्ट से इसे इंस्टॉलमेंट में खरीदते हैं तो 0 EMI पे आपको क्रेडिट कार्ड के थ्रू मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आशा करते हैं आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। मैं इसी तरह का मल्टीपल टेक्निकल वीडियो, नॉन टेक्निकल वीडियो, हर तरह का वीडियो अपलोड करता रहता हूँ। अगर किसी तरह का किसी भी चीज़ का वीडियो आपको अगर स्पेशली चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में हमें लिख सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा उस चीज़ का वीडियो बना के आपको दिखाऊँ। धन्यवाद।